दो ट्राई करूंगा, दो। Be careful though. थोड़ा सा और खड्डा करें ताकि आइंदा कभी भी कोई ना आ सके। राव ने गाड़ी चढ़ा दी थी, राव ने गाड़ी चढ़ा दी है। आप उधर मोड़े और इधर फिर उधर चले जाए, जाए जाए जाए, वो पीछे ना जाए। आधा नीचे हो मारने के बाद इफ्किया आमिर भाई माशाअल्लाह। मुकम्मल खड्डे काटे ताकि कोई भी कुछ ना कर सके। और पीछे जाए और ऊपर लेके आया, मैंने पीछे लाया फिर ऊपर जाए। आपको भी गाइड कर देते हैं। अच्छे की जरूरत नहीं है, सारा दिन लगे रहोगे। मशीन आएगी तो सब ठीक है, तो चलाते हैं यार, बहुत जैसे नेक्स्ट ट्रैक आगे फिल करके बहुत करने वाला है। हाँ, एक एक मैन पावर किसी का है तो और कोई बस अब दूसरी तरफ हाँ, दूसरी तरफ काट के स्ट्रेट। यार क्या बात है, देखिए ना 60% कर लिया आमिर भाई। लेफ्ट बस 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 आने दे आराम से, बस सीधा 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 ये कर सकते हैं। इस लो तो लोग शांति है, सीधा रखें, ज्यादा ट्राइयां नहीं मारनी और खड्डे पड़ जाएंगे। देखो जी, मैंने पहला भी